नमस्कार दोस्तों, आज इस फैक्ट चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब भी किसी दूसरे मोहल्ले की गाड़ी या अनजान आदमी होता है अपने मोहल्ले में या कॉलोनी में प्रवेश करता है, कॉलोनी के कुत्ते अक्सर उसको देखते भौंकते हुए उसके गाड़ी के पीछे या इंसान के पीछे भागते हैं। तो आखिर इसकी वजह क्या होती है? दोस्तों, होता है कि आपने देखा होगा कुत्ते होते अक्सर गाड़ियों पे या दूसरी जगह पे अपने पेशाब कर देते हैं, और जब दूसरे मोहल्ले की गाड़ी या दूसरी अनजान गाड़ी उनके मोहल्ले या कॉलोनी में एंटर करती है तो वो उनकी स्मेल समझ जाते हैं कि जी हमारे यहाँ की गाड़ी नहीं है, जो कोई अनजान आदमी है, और बस कुत्ता उसके पीछे भौंकते हुए उसके पीछे दौड़ने लगते हैं। तो दोस्तों, है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग बात। ऐसी अनोखी घटनाओं के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।